नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे इस चैनल पे आकाश वीडियोस पे। और जैसा कि आप लोगों ने टाइटल देख लिया है तो टाइटल देख के आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने एक कार का एग्जॉस्ट मंगाया हुआ है जो कि साइलेंसर के पीछे लगेगा। तो इसकी रिव्यू करेंगे अपन, देखेंगे। अभी नॉर्मल सी ये चीज़ मैं पहले खोल चुका हूँ कि मैं इसको टेस्टिंग वगैरह कर लूँ और आप लोगों को बेहतर बता सकूँ। तो चलो देखते हैं क्या सीन है इसका। ये है इसके साथ में ये गैजेट है। मैं खोल कर दिखाता हूँ। मैं खोल के रखा हुआ था। ये इसका ओलंकी है, देख सकते हो। फोकस। और ये लगेगा कुछ इस तरह से, कार के साइलेंसर के पीछे जाएगा ये, और ये नट से टाइट हो गया है यहाँ पे। जैसा कि ये सभी गाड़ियों के लिए है, पर मैंने इसको लगा के टेस्ट करके देखा है, उतना ख़ास नहीं है ये। जैसा मुझे चाहिए था वैसा नहीं निकल पाया ये। नॉर्मल ये सीटी की तरह आवाज़ करता है, नॉर्मल एक सीटी की साउंड करता है। जैसे कि मैं आपको सुनाता हूँ, ये कुछ इस तरह साउंड करता है। इसका साउंड कुछ इस टाइप का है, जैसे कि आप लोगों ने सुना। और इस ओलंकी का एक और चीज़ मैं बताता हूँ, ये इसका नट और वॉशर भी दिया हुआ है साथ में। ये टाइट होता है इसमें एक नट लगा हुआ है जो कि इस कैनल को ढीला करना और टाइट रखने में काम आता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये बहुत ही छोटा सा नट है, देख सकते हो आप। मेरा इसमें ये ढीला हो जाता है, इसका ये निकल जाता है बाहर। व्हीसिल जो है ना, ये एक नॉर्मल व्हीसिल की तरह आवाज़ करता है, आप देख सकते हो। तो चलो इसको हम लगाते हैं, और ये ढीला हो ना हो, बाहर ना निकले, इसके लिए ये दिया गया है ताकि ये इसके ऊपर लगाएं और हम इसे टाइट कर दें कुछ इस तरह से। और तबीयत बहुत ख़राब है ठंड का समय है। तबीयत काफ़ी ख़राब है मेरी, सर्दी बुखार के कारण आवाज़ भी मेरी चेंज हो गई है। पर कोई नहीं, आप लोगों को तो वीडियो देखना है। चलो वीडियो देखो। जैसा कि आप देख सकते हो, ये कुछ इस तरह से है और ये लगेगा कुछ इस तरह से। इस होल पे ये वाला नट बैठेगा वाशर के साथ में। तो वाशर को अपन लगाते हैं ना, इस वजह से फिर ये टाइट हो जाएगा। देख सकते हैं आप, ये टाइट हो गया। सिंपल इज दैट। ये ऐसे लग गया। ये वाला जो हिस्सा है कैनल वाला, ये जाएगा साइलेंसर के अंदर, ये बाहर रहेगा, ये टाइट हो जाएगा। फिर ये एक नॉर्मल सीटी की तरह आवाज़ करेगा। तो अब आगे देखते हैं। मैं अपनी कार पे आपको लगा के दिखाता हूँ, बाकी कार के लिए भी ये यूजेबल है। मैं अपनी कार पे लगा के दिखाता हूँ। तो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरी i10 गाड़ी है स्पोर्ट्स। बस इसका एक प्रॉब्लम हो गया कि ये इस कैनल का वो रिंग बहुत पतला है, और मेरे जो साइलेंसर का है वो कुछ इस तरह का है। सो गाइस, काफ़ी डिफ़िकल्ट है ये अभी लगाना, क्योंकि मेरे कार के साइलेंसर का मुड़ा हुआ है अंदर की तरफ, और इसको सेट करना बहुत ही मेरे को मुश्किल जा रहा है। जिसकी कार का साइलेंसर जैसे स्विफ्ट का है शायद, तो स्विफ्ट में ज़्यादा अच्छे से ये फिट हो सकता है। तो ये अभी फ़िलहाल काफ़ी टाइट हो गया है और ये अंदर लग चुका है। भैया करो तो स्टार्ट। जैसा कि आप देख रहे हैं, हल्की सी एक सीटी की आवाज़ आ रही है इधर से। उतना खास चीज़ नहीं है ये, पर ठीक है, जिसकी कार की साइलेंसर सीधी रहेगी उसके में अच्छा साउंड करेगा ये। तो आप देख सकते हैं। एक्सीलेटर दो तो भैया, जोर से दो तो। जैसा कि आपने सुना, इस तरह का ये साउंड करेगा और ऐसे अंदर जाएगा। तो अगर आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। थैंक यू सो मच वीडियो को पूरा देखने के लिए।
तो जैसे कि आपने देखा ये उतना खास नहीं है। जिसकी कार का साइलेंसर सीधा होगा उसके कार पे ही ये बहुत सही से लगेगा। तो मेरा सजेशन वही है कि कुछ भी सामान लो देख ताक के लो। मैं तो आप लोगों को दिखाने के लिए ले लिया था और एक बार वीडियो पे देखा था कुछ अच्छा साउंड आया था, पर ये सब ऐसा कुछ नहीं होता, सब फेक है। और ये भाई मेरे को अच्छा नहीं लगा सामान इसलिए मेरे को तो मज़ा नहीं आया। उतनी खास साउंड नहीं है, सीटी की आवाज़ निकलती है। जिसका साइलेंसर सीधा रहेगा उसके में शायद अच्छा साउंड प्रूफ करे, लेकिन मेरी गाड़ी पे तो आया नहीं। चलो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, इतना तो बनता ही है। मंगाया ना मैंने सामान आपको दिखाने के लिए। चलो ठीक है, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।